हेलो फ्रेंड्स, हमारे पास एक अभी अभी R15 वर्जन 3 बाइक आया हुआ है। इसका हैंडल का घट साउंड नहीं मिट रहा है, इसलिए इसको खोल के देखा तो इसका जो दो तरह का हैंडल गोली रहता है, एक बजाज पल्सर और ग्लैमर सुपर में जो बॉल रहता है वो हैंडल गोली लगेगा एक, और एक उससे थोड़ा छोटा लगेगा। लेकिन यहाँ दोनों सेम सेम गोली लगा दिया था, इसीलिए इसका साउंड नहीं मिट रहा है। हमारे पास गोली था इसीलिए लगा दिया दूसरे। चलिए इसको फिटिंग करते हैं, फुल सर्विसिंग करते हैं। ये गोली थोड़ा छोटा रहता है लेकिन इसमें थोड़ा बड़ा लगा दिया था। सामने का व्हील ग्रीसिंग हो गया। अब डिस्क कैलिपर को भी थोड़ा ग्रीसिंग कर देते हैं।
इसका एयर फिल्टर अच्छा ही है, इसलिए इसको ही लगा दूंगा मैं। देखिए बहुत ही अच्छा है इसका एयर फिल्टर। इसका फ्यूल टैंक का कपलर लगा देते हैं। फ्यूल पंप का कपलर लगा दिया। अब इसका पाइप को भी लगा देते हैं, इसमें एक लॉक होता है। चलिए लॉक भी हो गया। अब पूरा फिटिंग कर देंगे टैंकी को। अब रेयर होल को खोलेंगे। ये सस्पेंसर का वहाँ शॉकर का, रेयर शॉकर का वहाँ बुश रहता है और रोलर बेरिंग रहता है, वो भी ग्रीसिंग कर देंगे क्योंकि बहुत दिनों से खुला नहीं था। चलिए इसको भी ग्रीसिंग कर देते हैं। अगर वो बेरिंग ख़राब रहेगा तो उसको बदलना पड़ेगा, लेकिन ऐसा ही है, सिर्फ ग्रीसिंग करके ही ठीक हो जाएगा। सस्पेंसर से निकल लिया ये बुश।
अब इसको ग्रीसिंग करेंगे रोलर बेरिंग को, उसके बाद बुश को लगा के फिटिंग कर देंगे। अब रेयर डिस्क कैलिपर को भी थोड़ा ग्रीसिंग कर देते हैं होल्डर को, क्योंकि अच्छी से खेलेगा, ब्रेक भी अच्छे से होगा। चलिए इसको भी ग्रीसिंग कर देते हैं।
इसकी कूलेंट को भी चेक करते हैं, और जो फुल लिखा हुआ कटा हुआ दाग रहता है उसकी बराबर रहेगा। कूलेंट हमारा सही है, उतना ही है। अभी अभी इंजन ऑयल डाल दिया, इंजन ऑयल फिल्टर भी लगा दिया, तब भी इसका देखेंगे गेज में ठीक है, ये भी सही है। अब ये जो ट्रिप ए ट्रिप बी रहता है इसको ज़ीरो करेंगे, रिमूव करेंगे। ये देखिए, ये वाला बटन को प्रेस करके ये देखिए रिमूव हो गया। ठीक है, बस आज के लिए वीडियो इतना ही। हमारा पूरे सर्विसिंग का काम हो गया। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए पहली बार आए हो तो, और बेल आइकन को दबाएं, क्योंकि जब मैं नेक्स्ट वीडियो डालूँगा आपके पास जल्द से जल्द पहुंच जाएगा। थैंक यू, धन्यवाद।